पाकिस्तान और तुर्की के माबे ज़ाहरी और मखफी ताल्लुक किसी से छुपा नहीं हैं गुजशत हफ्ते दोनों मुल्कों की आला फ़ौजी क्यादत के एक अजलास में फ़ौजी साजो सामान के तबादले के मतलब बातचीत हुआ जिसमें अनमांड एरियल वहाकल यू ए वी मिज़ाइल तकनीक के तबादले पर जिक्र हुआ और जराए के हवाले से खबर है कि तुर्की को एटमी हथियार फराहम करने पर भी बातचीत हुआ चूंकि तुर्की के सदर रजब तयब इरदगान इस्लामी दुनिया की सदारत करना चाहते हैं और उसके साथ एटमी हथियारों से लैस एक कवी ताकत के तौर पर दुनिया में काबिज होना चाहते हैं इसमें उनका साथ नज़रियाती साथी पाकिस्तान दे रहा है जो सऊदी अरब से मुतासरीन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन ओ आई सी से हट कर एक गिरोह कायम करना चाहता है ताकि उनके मसलों पर और मुद्दों को उनके मुताबिक चलाया जा सके लेकिन इसमें सऊदी अहद मोहम्मद बिन सलमान एक बड़ा रोड़ा बने हुए हैं दोनों मुल्कों की इन पोशीदा हरकत दुनिया के लिए काफ़ी मशक्क़त पैदा कर सकता है इसमें चीन की खामोशी भरी हामी भी काफ़ी अहम किरदार अदा कर रहा है